राम राम दोस्तों। चैनल में एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत है। आशा करता हूँ आप सब कुशल मंगल होंगे और अपनी ज़िंदगी में मौज कर रहे होंगे। जहाँ लॉकडाउन होगा लॉकडाउन का मज़ा ले रहे होगे, नहीं तो हमारी तरह ज़िंदगी काट रहे होगे। यार ये एसजे कैम के जो माइक की सेटिंग है ना, वो मेरे से हो ही नहीं रही यार। पता नहीं क्या है, इसका माइक बेकार है या कैमरा ही बेकार है। सारा इसी का लफड़ा रहता है ज़िंदगी। अच्छा करवाएगा ये गोप्रो लेके ही आना पड़ेगा। मैं फ़र्स्ट टाइम इसका यूज़ कर रहा हूँ अभी बगैर सेटिंग के, और देखते कैसी आवाज़ आती है इसकी। अगर अच्छी आवाज़ आएगी तो ठीक है, नहीं तो फिर मैंने क्या किया है, एक जुगाड़ कर रखा है, वो भी बताऊँगा आप लोग। अभी दोपहर में ही घर वालों ने निकाल दिया कि जाओ पंखा लेके आओ। एक पंखा मेरे स्टोर में लगाना है। तो दोस्तों आज आपसे इस बाइक के बारे में भी, अपने लाल चीते के बारे में बात करनी थी। इसकी सर्विस के बारे में बताना था आपको, कितनी की इसकी सर्विस पड़ी थी। लेबर तो इसका फ्री होता ही है, बस हमसे जो चार्ज हुआ था उसके इंजन ऑयल का चार्ज हुआ था, और वाशिंग तो ये करता ही है। और वाशिंग उनकी कुछ खास नहीं थी, नहीं तो छोड़ो क्या बात करनी उसकी। और अभी दोपहर में घर वालों ने मेरे को निकाल दिया कि जाओ बाज़ार से पंखा लेके आओ, क्योंकि मेरे बाहर के स्टोर में पंखा है नहीं, जहाँ पर मैंने शॉप की है। दुकान की है, एक छोटी सी स्टोर डाला है, कुछ भी कह सकते हो यार इसको। आप लोगों की प्रार्थना रही तो ज़रूर कामयाब होंगे और आप लोगों तक हमारा प्रोडक्ट डिलीवर होगा। पहले सामान ले लेते हैं, उसके बाद आपसे बाइक के बारे में बात करते हैं। हो सकता है आपको थोड़ा येलो दिखे दोस्तों, बिकॉज ऑफ आई मेड द सेटिंग ऑन डे लाइट, ऑटो पे नहीं किया, दैट्स वाई मे बी दिस इज़ द रीज़न you feel yellowish in my video. Next time I will change the setting. If you like this setting then comment below, otherwise I will change it to on auto mode. बाकी दिन आज बहुत गर्म है, हालात बहुत ख़राब है गर्मी में। और अगर आप देख पाओ तो मैंने अभी जूते पहने हुए हैं और शॉर्ट्स पहनी हुई है, बिकॉज ऑफ नेवर राइड विदाउट शूज इट विल फाइन। आप लोगों को पता है ये कानून हमारे देश में कि कोई भी चप्पल पहन के बाइक्स नहीं चला सकता। अगर किसी को पता था तो कमेंट करना, और नहीं पता था तो भी कमेंट करना कि आप लोगों को नई चीज़ पता लगी है। ये हाईवे है, ये शायद रास्ता भूल गए। डेफिनेटली वन डे आई विल ऑल्सो बाय दिस रोड। एक बार सामान ले लेते फिर बात करते हैं आप लोगों से। और हाँ, मुझे अभी भी याद है एक LED भी लेके जानी। देखो पहले तो यहाँ मैं मास्क उतार लेता हूँ, क्योंकि आपसे बात सही से हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पर कोई है नहीं। देखो अगर आप देखोगे तो कोई है नहीं, बस गाड़ियाँ चल रही, रोड खाली है पूरा, वहाँ से लेकर ना बंदा ना बंदेगी, समझ जाओ कोई नहीं है। तो मास्क उतार लेते हैं और बात करनी थी आपसे अपने NS 200 की जो प्रॉब्लम आई थी उसके बारे में। तो दोस्तों देखो, सो फॉर सो गुड, कुछ बात तो थी नहीं। एक तो इसका जो ये था, क्या बोलते इसको, कूलेंट थोड़ा कम था, तो मैंने फील करवाया। वो बोले कि ठीक है सर कुछ नहीं, ये पहले होता है, तो अभी यहाँ से ही चल रहा है, जितना था उतना ही है, ठीक है। और जो मेन इसकी प्रॉब्लम आई थी ना दोस्तों, वो ही आई थी इसके रियर डिस्क में, ठीक है। ये जो रियर डिस्क है, इसे चू की आवाज़ करता था, वो वीडियो में डाल दूँगा, मेरे पास वो वीडियो है। कर ठीक है। तो उसमें क्या था, आवाज़ आ रही थी, और वो बड़ी अनोइंग आवाज़, बहुत लाउड आवाज़ कर रही। तो साथ साथ आप ये बाइक ओवरलुक देखते रहिए। इसका 360 व्यू मैं दिखा देता हूँ बाइक का। तो मैंने उनको बोला फर्स्ट सर्विस के भाई इसमें आवाज़ आ रही है। वो बोले सर आप अब हमने कर दिए तो देख लीजिए चला के ठीक हो जाएगी। आए 15-20 किलोमीटर चले, घर तक आए तो फिर से चू करने लगी आवाज़, जो चिक की आवाज़ थी। उसके बाद मैंने कॉल किया, मैं आवाज़ तो ठीक नहीं। बोले सर ले आओ। भाई लेके गया, वो बोले सर हमने अब ठीक कर दिया, उसको थोड़ा रेग मार्क वगैरह हमारा जो भी एल्बम पेपर से उन्होंने काम किया वो हो गया। बोले सर अभी हो गई ठीक। वो घर ले गया, फिर आवाज़ हो गई। नेक्स्ट डे मैं लेके गया उसको, ठीक है। इस बीच में मैंने क्या किया, मैंने जो बजाज का कस्टमर केयर का जो मेल ID है उस पर मेल डाल दिया था कि ऐसे मेरे बाइक में प्रॉब्लम है, और आप लोग मतलब मैंने सर्विस सेंटर में दिखाया तो उन लोगों ने बस खाना पूर्ति की, ठीक नहीं की। और तो उनका मेल उधर गया। फिर तो सर्विस सेंटर के जो मैनेजर है, बजाज सर्विस सेंटर का जो ऑथराइज सेंटर है उसका मैनेजर, उसका मेरे पास कॉल आया कि भाई सर आपकी बाइक में जो प्रॉब्लम वो बताइए। मैंने बताया भाई ये प्रॉब्लम है। बोले सर आप है ना कल आ जाइए, हम आपकी प्रॉब्लम सोल्व कर देंगे। तो मैं स्पेशल छुट्टी लेके मैं गया और मैंने उनको बाइक दिखाई। मेरे को सुबह 9 बजे बुलाया, मैं 9 बजे गया, और शाम को 4 बजे बोले सर ये ठीक नहीं होगा, आपको हम नई डिस्क प्लेट ला के देंगे। हाँ भाई ये क्या बात हुई, ये अपना चैनल है। तो मैं बोला कि ये क्या बात हुई भाई, अभी तो आप कह रहे थे कि भाई आ जाओ चेंज होगी। बोला सर हमने चेंज कोशिश की और टायर भी खोला, नई गाड़ी का डिस्क लगाने की कोशिश करे थे डिस्क प्लेट, तो वो भी सेट नहीं हो रहा, बट ये नट वगैरह टूट जाएंगे, तो देख लीजिए आप कुछ मैनेज कीजिए। मैं बोला ठीक है भाई तुम लोग इतना सपोर्ट कर रहे हो तो मैं मैनेज कर लेता हूँ। फिर मैंने उनको बोला
ठीक है, जब आपकी डिस्क आ जाए, डिस्क प्लेट आ जाए तो मेरे को बोलना, तभी मैं आऊँगा, अदरवाइज़ मैं नहीं आऊँगा। तो इस बीच उन्होंने जो मैंने क्वेरी डाली थी कस्टमर केयर पे बजाज के मतलब मेल आईडी पे, उनका मेरे पास मैसेज आता है कि योर प्रॉब्लम इज़ रिजॉल्व एंड वी होप यू आर सेटिस्फाइड। देन इमीडिएट मैंने मेल रिवर्ट किया, माई प्रॉब्लम इज़ नॉट सोल्व एंड इट इज़ स्टिल कंटिन्यूड एंड दे कन्फर्म मी कि दैट वी विल चेंज योर डिस्क प्लेट विद इन 10 days, दैट्स इट। देन बजाज ने जो भी किया, उनके पास मेल मैसेज जो भी किया है, उनका फिर मेरे पास कॉल आता मैनेजर का, कहता है कि सर आपने ये क्यों कर दिया। माँ भाई मैंने गलत तो नहीं बोला, और ये मैंने बोला कि हाँ ये मैंने गलत तो नहीं बोला भाई, मैंने गलत तो नहीं बोला, मेरी प्रॉब्लम तो रिजॉल्व हो ही नहीं। तो बोले सर आपको ऐसा नहीं कहना था चाहिए था, माँ भाई आपको कन्वे करना चाहिए था। बोले सर ठीक है, डेफिनेटली हम आपकी प्रॉब्लम रिजॉल्व करेंगे और तब आप बताना। तो उसके बाद उसने अपने वहाँ का जो मैनेजर था उसको भी कॉल पे लिया, जो शोरूम है अंश बजाज, तो अंश बजाज का जो मैनेजर है, हेड है, उसको भी उसने कॉल पे लिया। बोले हमारे मैनेजर को आप कंफर्म कर दो कि ये प्रॉब्लम वैसे हुई है, मतलब कि मैंने मेल इस वे में डाला, उस वे में डाला कि बिल्कुल हमने कुछ काम ही नहीं किया। मैं ठीक है, मुझे कहने में क्या जाता है, अगर आप मेरी प्रॉब्लम सोल्व कर रहे हो तो वी आल्सो कोऑपरेट विद यू। देन आफ्टर 10 days उन्होंने मेरे को कॉल किया और बोले सर आपकी डिस्क प्लेट आ गई, आप चेंज करा दीजिए। तो फिर दोस्तों मैं कल गया हूँ, कल यानी कि तो मैं 2 जुलाई को गया हूँ, और ये मेरी प्लेट उन्होंने चेंज करके दी है विद इन हाफ एन आवर, मतलब कि 1 या 1.5 घंटे में उन्होंने मेरे ये करके दे दी है ठीक। और वो किस वजह से, वो बोले कि सर आपका इतना टाइम वेस्ट हुआ। वो मैंने ही बोला भाई मेरा टाइम वेस्ट हो गया तो मेरे को एज अ प्रेफर ट्रीट किया जाए नेक्स्ट टाइम। वो बोले ठीक है सर। तो दोस्तों उन्होंने प्लेट मेरी नहीं डाल दी है गाड़ी में, मेरी NS 200 में प्लेट नहीं डाल दी है, और बाइक अभी सही चल रही है। नेवर माइंड दोस्तों कि मेरी बाइक अभी गंदी है, क्योंकि कल बारिश आई थी तो बाहर खड़ी थी, छींटे वीटे लग गए हैं, तो इसीलिए ये थोड़ी गंदी दिख रही है। बाइक चलाने में एक नंबर, थम्स अप इसके लिए। बाइक का नाइट विजिबिलिटी मैंने टेस्ट नहीं की है, क्योंकि मैं नाइट में अभी निकला ही नहीं हूँ, और नंबर अभी देख ही रहे हो आप, नंबर अभी आया नहीं, 1 महीने का उन्होंने टाइम बोला है। और गाड़ी के यहाँ मिरर में वाइब्रेशन होता है, चाहे आप 10 की स्पीड में चलना शुरू करो या आप 100-150 तक लेके जाओ। और ये अपना मनी इंडियन राइडर, अपना नेट दूसरा चैनल, और ये अपना हरियाणवी बिंदास बोल। आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, और वीडियो में कुछ है दम, लग रहा है कि आपके दोस्तों को काम आएगी तो वीडियो को शेयर करना, लाइक करना, अच्छी लगे तो। आपको एक बार इसको ऑन करके दिखा देते हैं, ये देखिए, बिल्कुल ये जो सुई जाती है ना दोस्तों RPM की, यही आपके नंबर 1 है, मस्त है। अभी सो फार मैंने बाइक को चला दिया है 1226 किलोमीटर, ठीक है। अभी मैं शूट कर रहा हूँ 5 बजे के आसपास वीडियो को। और दोस्तों मैं आप लोगों को एक और चीज़ कहना चाह रहा हूँ, जो ये डिस्क प्लेट की प्रॉब्लम आ रही है ना, ये ऐसा मतलब कि हर दूसरी तीसरी बाइक में ये प्रॉब्लम है। मतलब आप कह सकते हो कि 4 बाइक में से 1 बाइक में नहीं होगी, नहीं तो 3 में होगी। और वो क्यों होता है वो मैं बता देता हूँ। आप एक तो आप इसको साइड स्टैंड पे खड़ा करते हैं, रन करती है, तो ये जो थोड़ा है ना घिसने में टाइम लगता है। तो मैं आप लोगों से यही कहूँगा दोस्तों कि थोड़ा वेट कीजिए, 10 दिन 15 दिन थोड़ा वेट करके, जब तक आपकी फर्स्ट सर्विस हो भी जाए, ना भी हो, तो यही मैं कहना चाह रहा था कि थोड़ा वेट कीजिए। हो सकता है आपकी प्रॉब्लम बगैर डिस्क चेंज किए या बगैर उनको परेशान किए आपकी डिस्क ठीक की प्रॉब्लम जो है वो ठीक भी हो सकती है। तो यही था दोस्तों आप लोगों के लिए। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, और कमेंट करके बता देना और क्या कुछ पूछना चाह रहे हो आप लोग, या क्या कुछ मुझे और बोलना चाहिए था, कुछ रह गया तो ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। सपोर्ट करना, आप लोगों की सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। देखो मैंने बोला तो था मैं मास्क हटाऊँगा, लेकिन मैंने मास्क हटाए नहीं, सारी बातें मास्क लगा के ही की हुई है। तो बी सेफ। और मेरी आंखें मिच रही हुई क्योंकि मेरे सामने सूरज है, अगर नहीं दिख रहा तो देखिए सामने सूरज है, तो इसलिए मेरी थोड़ी आंखें मिच रही है। और मैं इसलिए चश्मा भी इसलिए नहीं हटाया मैंने कि आंखें सही से खुल जाए। गाड़ी चलाओ तो सीट बेल्ट पहनो, बाइक चलाओ तो हेलमेट पहनो, हमेशा अच्छी क्वालिटी का हेलमेट पहनो, सिर्फ चालान से बचने के लिए हेलमेट मत पहनो, ठीक है। तो मिलते हैं नई वीडियो में, बाय बाय।